So hello guys and welcome back to our channel Unboxing Interesting। तो आज हमारे पास है ये किंगफिशर की एयरबस A380 जो कि ये है इसका मेन बॉक्स, जो कि काफ़ी ऑसम दिखता है गाइस। फ्लैश, लवली एंड इलेक्ट्रिक। और यहाँ साइड में कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, बार कोड, वार्निंग, प्रिकॉशंस और इंस्टॉलेशन गाइड। एंड इसके लिए हमें 3AA साइज़ की बैटरीज की ज़रूरत पड़ेगी। फ्लैश एंड म्यूज़िक के ऑप्शंस आते हैं इसमें। एंड और कोई मेन इंफॉर्मेशन है नहीं। चलिए अब इसे अनबॉक्स करते हैं एंड टेस्ट करते हैं। तो और कुछ नहीं है गाइस बॉक्स में। ये है हमारी एयरबस के कंटेंट्स। चलिए इन्हें फटाफट ज्वाइन कर रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं हमारी एयरबस को। वैसे ये सब कुछ ज्वाइन हो गया है और ये हमारी किंगफिशर A380 एयरबस तैयार हो गई है, क्योंकि दिखने में काफ़ी औसम है गाइस, आप देख सकते हैं। तो ये तो ऑप्शनल है, फिलहाल मैं डाल देता हूँ इसे। चलिए आप बैटरीज इंसर्ट कर दें इसमें। AA बैटरीज हमारे पास ऑलरेडी है। तो वैसे ये लॉक हो गया है अब। तो चलिए अब हमारी एयरबस को कर रहे हैं स्टार्ट। इसकी जो ये लाइटिंग है गाइस डार्क में बहुत अच्छी दिखेगी। मैं आपको डार्क में भी ये चला के दिखाऊंगा एक बार। चलिए अब इसे स्टार्ट करते हैं। ये इसका छोटा सा ऑन एंड ऑफ बटन, जहाँ से आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं। जैसा कि आपने देखा, ये एयरबस है जो छोटे बच्चों के लिए काफ़ी अच्छा गिफ्ट बन सकती है। अगर आप इसे परचेस करना चाहते हैं
तो मैं इसका परचेस लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहाँ से आप इसे परचेस कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को फ्यूचर में कुछ ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए। थैंक यू।